बाहर बारिश हो रही है। दिन भर की उमस के बाद अब झमाझम बारिश और तेज़ बारिश हो रही है। दिन भर बहुत उमस थी, बहुत गर्मी थी। अब झमाझम बारिश होने लगी है। गली भी पूरी भर गई है, पूरा पानी ही पानी हो गया है। ये देखो, ओए होए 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 होए। अब मौज ले रहे हैं लोग, छतों में गए हुए हैं घूमने के लिए, नहाने के लिए बारिश के पानी में। पूरा बारिश हो रही है अब झमाझम।